अस्सलाम वालेकुम। आज आपको कोन स्टाइल चिकन समोसा का रेसिपी। मैंने सरसों के तेल में प्याज फ्राई कर लिया, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक और तेज़पत्ता देकर मैंने अच्छे से भून लिया। अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट देकर मैंने फिर से भून लिया और थोड़ी पानी देकर मैंने अच्छे से भून लिया। उसके बाद मैंने थोड़ी इलायची पाउडर देकर मैंने पेप्सिकम को छोटे छोटे बारीकी काट कर उसमें साथ मिलाकर अच्छे से भून लिया। उसके बाद मैंने छोटे छोटे करके चिकन को बारीकी काट करके मैंने सबको एक साथ भून के थोड़ी मैगी मसाला देकर पानी ऐड करके ढककर अच्छे से पका लिया। मैंने मैदा ले लिया, मैदा में थोड़ी नमक और डालडा वनस्पति को मैंने गरम करके लिक्विड करके गरम ही मैदा में ऐड कर दिया और अच्छे से मिला लिया और थोड़ी पानी देकर अच्छे से मैंने गूंद लिया और एक डो बना लिया। इसे करके मैंने रोटी बेल लिया, पतले पतले करके रोटी बेल लिया, मोटे बिल्कुल भी नहीं। जितने पतले हो गया उतने ही अच्छे से समोसा अच्छे से हो जाएगा। उसके बाद मैंने एक बोल में मैदा थोड़ी पानी देकर एक बैटर तैयार कर लिया और रोटी को मैंने हल्के हल्के से सेक लिया, ज़्यादा सेकना नहीं। उसके बाद मैंने ऐसे करके मिडिल से कट करके जो मैंने मैदा का बैटर बनाया उसमें ब्रश से मैंने अच्छे से लगाकर ऐसे कोन शेप दे दिया। और जो मैंने चिकन बना है उसमें ऐड करके अच्छे से सेट कर लिया और जो मैदा का मैंने बैटर बनाना अच्छे से मैंने लगाकर भुजिया से मैंने ऐसे करके सजा दिया। गैस को लो फ्लेम में रख के डालडा को मैंने लिक्विड करके धीमी धीमी आंच से ही समोसा को फ्राई कर लिया। ये आप एक बार बना कर देखना, बहुत टेस्टी होता है। अल्लाह हाफ़िज़।